हाँ जी, जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि टाटा आईपीएल 2026 शुरू हो गया है और जो ओपनिंग मैच था वो था बेंगलोर वर्सेस हैदराबाद, जिसमें जो बेंगलोर ने 200 से ऊपर का टोटल चेज किया है और वो हुआ है कोहली भैया की बदौलत, क्योंकि उन्होंने मारे हैं 69 रन नॉट आउट, वो भी सिर्फ 39 बॉलों में। तो ये तो है सच में क्रिकेट पगलू।